ਹਾਂ ਜੀ, ਵੈਲਕਮ ਆ ਤੁਹਾਡਾ ਅਭਿਸ਼ੇਕ ਕਲਿਆਣ ਵਲੋਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਔਰ ਅੱਜ ਦੇ ਵਲੋਗ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦਾ। ਔਰ ਅੱਜ ਦਾ ਵਲੋਗ ਨਹੀਂ, ਅੱਜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਮੀਮ ਰਿਵਿਊ ਆ, ਔਰ ਅੱਜ ਮੀਮ ਵੇਖਾਂਗੇ ਕੁਝ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਦੇਵਾਂਗੇ ਕਿ ਬਈ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਇਹਦਾ ਉਹ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਬਈ ਨੋਟ ਲਾਫ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਨੋਟ ਲਾਫਿੰਗ ਚੈਲੇਂਜ, ਬਈ ਹੱਸਣਾ ਨੀਗਾ, ਵੇਖਣਾ ਵਾ ਬਈ ਵਾਕਈ ਇੰਨੇ ਫਨੀ ਆ ਜਾਂ ਨਹੀਂ। ਜੇ ਹੋਏ ਵੀ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਆਪਦੀ ਲਾਫ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਨਾ ਬਿਨਾਂ ਹੱਸੇ ਤੋਂ। ਤਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਮੀਮ ਆ, ਰੈਂਡਮਲੀ ਅਸੀਂ ਚੱਕੇ ਆ, ਕੋਈ ਉਹ ਨਹੀਂ। ਅਤੇ ਹਜੇ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਭੇਜਣਾ ਚਾਹੋ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਭੇਜ ਵੀ ਸਕਦੇ ਹੈ ਨਾ, ਕੋਈ ਵੀ ਮੀਮ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਚੈਲੇਂਜ ਹੋਵੇ ਕੋਈ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਭੇਜੋ। ਅਤੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸ਼ੁਰੂ, ਫਸਟ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਮੀਮ ਆ ਉਹ ਅਸੀਂ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਸ਼ੁਰੂ। ਤੁਮ ਲੋਗੋ ਨੇ ਦਰਅਸਲ ਮੁਝੇ ਜੇਲ ਚੋਟ ਸਮਝ ਲਿਆ ਥਾ, ਤੁਮ ਲੋਗੋ ਨੇ ਯੇ ਸੋਚ ਲਿਆ ਥਾ ਕਿ ਤੋ ਕੋਈ ਨੱਲਾ ਬੇਰੋਜ਼ਗਾਰ ਹੈ, ਤੁਮ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ, ਇਸ ਕੋ ਜੈਸੇ ਘੁਮਾਏਂਗੇ ਵੈਸੇ ਜੀਵਤ ਚਲ ਜਾਏਗਾ। ਤੁਮ ਲੋਗੋ ਨੇ ਦਰਅਸਲ ਤੁਮ ਲੋਗੋ ਨੇ ਦਰਅਸਲ ਮੁਝੇ ਜੇਲ ਚੋਟ ਸਮਝ ਲਿਆ ਥਾ, ਇਸ ਕੋ ਜੈਸੇ ਘੁਮਾਏਂਗੇ ਵੈਸੇ ਜੀਵਤ ਚਲ ਜਾਏਗਾ। ਤੁਮ ਲੋਗੋ ਨੇ ਦਰਅਸਲ ਮੇਰੇ ਕੋ ਤੁਮ ਲੋਗੋ ਨੇ ਦਰਅਸਲ ਮੁਝੇ ਜੇਲ ਚੋਟ ਸਮਝ ਲਿਆ ਥਾ, ਤੁਮ ਲੋਗੋ ਨੇ ਯੇ ਸੋਚ ਲਿਆ ਥਾ ਕਿ ਤੋ ਕੋਈ ਨੱਲਾ ਬੇਰੋਜ਼ਗਾਰ ਹੈ, ਤੁਮ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ, ਇਸ ਕੋ ਜੈਸੇ ਘੁਮਾਏਂਗੇ ਵੈਸੇ ਜੀਵਤ ਚਲ ਜਾਏਗਾ। ਨਾ ਮੇਰਾ ਤੁਮ ਲੋਗੋ ਨੱਲਾ ਬੇ ਗਿਰਾਤ ਨਾ ਕੰਟਰੋਲ ਓ ਪਹਿਲੀ ਦੀ ਫਸਟ ਰੀਲ ਯਾਰ, ਦੇਖ ਰਹੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਾਊਡ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਵਾ ਪੈਟਰੋਲ ਪੰਪਾਂ ਦੇ। ਔਰ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਜਿਹੜੀ ਬਾਈਕ ਸੀ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ, ਔਰ ਉਹ ਬਾਈ ਫੇਰ ਚੋਦਾ ਬਾਈ ਮੀਮ ਵਾਲਾ, ਅਰੇ ਬੋ ਬਾਈ ਪੁਨੀਤ ਸਟਾਰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ, ਮੀਮ ਪਹਿਲੇ ਨੇ ਸਾਡਾ ਵੀ ਜਲੂਸ ਕਢਾਤਾ, ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਤਾਂ ਹਾਸਾ ਨਹੀਂ ਕੰਟਰੋਲ ਹੋਇਆ। ਅਤੇ ਯਾਰ ਕਿੱਦਾਂ ਖਤਰਨਾਕ ਮੀਮ ਬਣਾਇਆ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਸਾ, ਜੇ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਕੁਝ ਕੀ ਟਾਈਮ ਹੋਇਆ ਇਹਨੂੰ ਆਏ ਨੂੰ, ਅਤੇ ਜਸਟ ਲਾਈਕ ਤੇ ਹਾਂ, ਔਰ ਦੇਖੋ ਇਹਨੂੰ ਲਾਈਕ ਵੀ ਕੋਈ ਖਾਸ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਓਹੋ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰੀ ਗਾੜੀ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਆਪ ਆ ਜਾਏਂਗੇ ਹੈਲਪ ਕਰਨੇ? ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਅਕੇਲੀ ਹੂੰ, ਆ ਜਾਈਏ ਨਾ। ਮੈਂ ਵੀ ਅਕੇਲਾ ਹੂੰ, ਨਹੀਂ ਆ ਰਹਾ। ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਸੁੰਦਰ ਹੂੰ, ਆ ਜਾਈਏ ਨਾ। ਤੋ ਅਕੇਲੀ ਲੜਕੀ ਹੈ, ਸੁੰਦਰ ਹੈ, ਔਰ ਗਾੜੀ ਵੀ ਖਰਾਬ ਹੈ, ਆ ਜਾਈਏ ਨਾ। ਮੈਂ ਅਕੇਲਾ ਹੋਤਾ ਔਰ ਮੇਰੀ ਗਾੜੀ ਖਰਾਬ ਹੋਤੀ, ਆਪ ਆਤੇ। ਇੱਕ ਸੈਕਿੰਡ ਭਾਈ, ਸੈਲਿਊਟ ਹੈ ਆਪਕੋ, ਮੈਂ ਕਹਤਾ ਹੂੰ ਸੈਲਿਊਟ ਹੈ ਆਪਕੋ, ਸਲਾਮੀ ਦੇਣਾ ਚਾਹਤਾ ਹੂੰ ਮੈਂ ਕਿਸ ਤੋਂ ਪੋਗੀ, ਔਰ ਆਜ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਮੈਂ ਬਤਾ ਦੋ ਕਿ ਹਮ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੇ ਵੀ ਹੋਤੇ, ਸੈਲਿਊਟ ਹੈ ਆਪ ਜੋ ਵੀ ਹੈ, ਮਾਨ ਗਿਆ ਮੈਂ, ਮਾਨ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਹੱਸਿਆ, ਖਤਰਨਾਕ ਅਭੀ ਤੱਕ ਮਾਤਾ ਜੀ ਆਪ ਕਿਤਨੇ ਸੌ ਕਾ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਕਰ ਚੁਕੀ ਹੈ,
22,000 लगभग हम करते हैं। 100 वगैरह जो होता है, लोग ये भी कहते हैं कि 100 कभी कभी जिंदा हो जाता है, बैठ जाता है, ऐसा कुछ हुआ है क्या आपके साथ? नहीं, ऐसा तो नहीं हुआ था। एक बार हुआ था जो आँख खोल लेता था, एकदम ताजा बॉडी था, लगभग 7-8 घंटा उसका डेट किया हुआ था। उसके बाद में लाइफ पोस्टमार्टम के लिए तो आँख बार बार ऐसे खोल लेता था, ऐसे करके 2 बार आँख मुन दिए, तीसरा बार में कहे कि शांत रहो तुम डेट बॉडी हो। लाश के पास सबसे पहले कौन आया था? कोई नहीं मतलब जब हम लोग आए थे तो वो लाश नहीं थी, वो जिंदा था। बात भी सही, जिंदा था मतलब हाँ, वो बस मरने वाला था मतलब आखिरी सांसें बाकी नहीं थी। आँख खोल लेता बंद कर, शांत रहो तो डेड बॉडी का, शांत रहो बोला ना, शांत रहो। 22,000 लगभग भाई साहब, लब बंद है। क्या बात है यार, अब मैं लगाऊंगा ये डिश। तुमने हमें पहले क्यों लिखा? क्योंकि अगर ये मैं पहले चख लेता तो तुम्हें कभी कंटेस्टेंट बनने ही नहीं देता, तो मैं सीधा मास्टर शेफ जज बना लू। थैंक यू सर, क्योंकि जज बन के जब ऐसा डिश खाना पड़े तब तुम्हें समझ आता है जज इस पे क्या हो जाए। खुशी खुशी फील होती है मुझे कि तुझ जैसे कंटेस्टेंट को मैं पर्सनली यहाँ से बाहर भेजूंगा। सामान बांध पारो ले। सॉरी सर, क्योंकि तुम्हारी जगह यहाँ नहीं, किसी बढ़िया से 5-star रेस्टोरेंट में। थैंक यू सर। भाई ये डिश तुमने मुझे पहले क्या हो रहा है, मैं कहाँ आ गया हूँ? क्योंकि अगर ये मैं पहले चख लेता भाई, अरे भाई दो में पास से वो खोश भी करता है, अगर मिनट जी उन्हें दा बेइज्जती भी भाई, रोज तो देख के मैं कीता। हाय हाय क्या बात है यार, का खत अपना यार, भाई साहब तो ही दसो यार के आ चीजा किदा दियां खा रहे सानू भाई साहब। ਬਿਜਲੀ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਘੱਟ ਦੇਣੇ ਆ, ਆਹ ਦੇਖ ਲਓ ਕਿੱਥੇ ਚੜਿਆ ਵਾ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਕਹਿੰਦਾ ਧਰਤੀ ਤੋਂ 50 ਫੁੱਟ ਉੱਤੇ ਆ। ਆਹ ਝੌਂਪੜੀ ਜਿਹੀ ਆ, ਇੰਨੀ ਕੁ ਬਰੀਕ ਆ ਥੱਲੇ ਚੁੱਭੀ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਦੇਖੋ ਆਹ ਥੱਲੇ ਚੁੱਭੀ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਆਹ ਲੋਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਅਸ਼ਲੀਲ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਦੇਖੋ ਯਾਰ ਜੋ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਚ ਬੈਠਾ ਵਾ, ਭਾਜੀ ਕੋਈ ਵੀ ਧੱਕਾ ਨਾ ਕਰੋ, ਬਿਜਲੀ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਪੂਰੇ ਦਿਓ। ਤੇ ਅੱਜ ਦੀ ਰੀਲ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਚੁੱਕੇ ਆ, ਸਪੋਰਟ ਆ ਸਾਨੂੰ ਬਿਜਲੀ ਵਾਲੇ, ਸਲੂਟ ਆ ਬਾਈ, ਇੰਨੇ ਤਗੜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਵਾਸਤੇ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਨੈਕਸਟ ਵਾਲੀ ਵਗਦੇ ਗੂਗਲ ਤੇਰੀ ਤਾਕੜ ਮੈਂ ਪਾਉਣੀ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ। ਓਹੋ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਰੁਕ ਜਾ ਯਾਰ ਭਾਈ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਗੂਗਲ ਦੀ ਲਾਈਕ। एक बार बूढ़े आदमियों का ग्रुप
तीर्थ यात्रा पर चला। गाइड ने कहा, कल सवेरे जल्दी नहाकर दर्शन को चलेंगे, और याद रहे यह तीर्थ यात्रा धाम है, इसलिए रास्ते में आजू बाजू औरत स्नान करती हुई दिखेगी, पर ध्यान मत देना वरना बहुत बड़ा पाप लगेगा, और अगर गलती से दिख जाए तो उसे नजरअंदाज करना और हरिओम हरिओम बोलते हुए आगे बढ़ते रहना। दूसरे दिन जब वो चले, तब वो थोड़ा ही चले थे कि एक बोला हरिओम, बाकी सारे एक साथ बोले किधर है किधर है। एक बार बूढ़े आदमियों का ग्रुप तीर्थ यात्रा पर चला। गाइड ने कहा, कल सवेरे जल्दी नहाकर दर्शन को चलेंगे। किधर है? सोना कहाँ है? किधर है? किधर है? अरे यार, भाई मुझे तो ऐसे लगा कि ये कोई फुल जैसे तीर्थ वाला स्थान है, फुल धार्मिक प्रोग्राम चल रहा है। नहीं यार, हुण मेरी वारी, हुण मेरी वारी। भगवंत मान जी, जदों उन्हां ने हुण मेरी वारी, हुण मैं दबदा कोई खतम है। शहीद ਪੰਜਾਬੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੱਕ, ਪੰਜਾਬੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਾਉਣੇ ਤੇਰੀ ਤੱਕ ਮੈਂ ਪਾਉਣੀ ਆ, ਤੇਰੀ ਤੱਕ ਮੈਂ ਪਾਉਣੀ ਆ। ਬਈ ਕਿਆ ਬਾਤ, ਚਲੋ ਜੀ ਆ ਵੇਖਦੇ ਘੁੰਮਣ ਵਾਲਾ। दरअसल तुम लोगों ने मुझे नल्ला बेरोगा। ले भाई हुण आ रील वेखनी है। कोई बात नहीं भाई, मैं ही क्यों इधर है। अबे साले कोले जाके फादा मैं भी मेरे यार को ता वेलो साडे तन्ना दा यार बाबा माड़ा हाल यार फिर तो ओए होए। नेक्स्ट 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 देख रहे हैं। मानू आ गया, मैं मानू ला गया साडा। और अब तू कितने का ले तो तू सी क्या लो जी 1 2 3 तैयार है। आज क्लास टेस्ट का रिजल्ट है भाई। मैं की कहना प्यार स्कूल नहीं आना था।
आपसे बहुत प्यार करता हूँ, प्लीज मना मत करना। कितना कमाते हो? मेरे पापा के पास भी रोल्स रॉयस, दो विला और दो तीन इंडस्ट्री है। तो बेटा अपने पापा को दो ना, तुम बीच में क्यों आ रहे हो? पापा होने वाली मम्मी से ऐसी बात नहीं करती। वाह भैया, पटाए काला जादू कैसे सीखे? काला जादू सीखना है। दोस्त की सेटिंग को अपने बस में कैसे करें? दोस्त को कैसे पटाएं? दोस्त की सेटिंग को कैसे पटाएं? हिस्ट्री है भाई। भाई साहब दोस्त होता है जो दोस्त की दोस्त। हाँ जी, ये साडा मीम रिव्यू और आई होप तो उन्हें पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो वीडियो लाइक और चैनल सबसक्राइब कर लियो और इदा के मीम चैलेंज तुम भी सूँ दे सकते हैं। तुम सू स्पैशली चैलेंज देना चाहो नॉट लाफ या कोई जिदा भी थोड़े मीम्स आ या कोई भी वीडियो आ कोई भी तुम रिव्यू करवा तो सूँ हूँ मैनशन कर दो या कमेंट कर दो। सू इंस्टा पर डीएम कर सकते हैं या यूट्यूब से सू स्पैशली डीएम करके पुछ सकते हैं तो तुम फिर उस बाद जो भी सूँ चैलेंज दोगे उ करा। तो थैंक यू सो मच अज के लिए इन्ना कुछ, फिर मिलते हैं अगले ब्लॉग्स। थैंक यू so much। भाई साहब क्या हो गया भाई? अम्मा बहन पे आ जाऊंगा। धन टक टक दिखे अज्ज लिए इन्ना कुछ, फिर मिलते हैं अगले व्लॉग्स। थैंक यू सो मच। 500 रुपया 500 रुपया कोई नहीं देते। मेरे साथ अन्याय हुआ है।